गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और बेल आइकन को दबाइए दोस्तों, और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए दोस्तों। दोस्तों देखिए, दिन प्रतिदिन, हर दिन, हर पल, हर सेकंड इम्प्रूवमेंट की तरफ बढ़ते जा रहे हैं दोस्तों। तो मेरे चैनल के साथ रहने के साथ साथ आपको बहुत बढ़िया बेनिफिट्स मिलेगा, हर तरह का नॉलेज मिलेगा। ओके दोस्तों, चलो साथ मिलकर नॉलेज को और गेन करते हैं। ओके, चलो विश यू वेल्थ। बिजनेस में शुरू होता है 5% से, जो भी बिजनेस में प्रोडक्ट्स लेते हैं वो लोग शुरू से ही 5% में शुरू हो जाता है। सर, ऐसा कोई है प्रोडक्ट स्टार्ट कर दिया अभी महीने में? सर, एक बोलना चाह रहा था, इमीडिएटली यू हैव टू स्टार्ट द किराना आइटम, प्लीज डू मी। यस सर। ओके सर, हैप्पी वेलकम। 5% जो भी है इधर आ सकते हैं। आपका नाम, आप क्या करते हैं? आई एक बार क्लैप हो जाए सबके लिए। सर अपना नाम? शेख हुसैन। मेरा नाम शेख हुसैन पाशा। राइट, क्लैप मारिए। आप क्या करते हैं? मैं प्लास्टिक जॉब करता हूं। बहुत बढ़िया। मेरा नाम राजेंद्र कुमार है, मैं प्राइवेट शॉप में जॉब करते थे, बिजनेस की मॉनिटरिंग कर रहा हूँ और इंडस्ट्रीज के प्रोडक्ट यूज कर रहा हूँ, मेरे को बहुत अच्छे लगे। बस क्लैप। और इसके बाद में लेवल होता है 8%, तो कोई 8% वाला है? आपका नाम, आप कहाँ से आए और क्या जॉब करते हैं या बिजनेस और नेक्स्ट मंथ का गोल? सर, मेरा नाम समीर है, मैं रिमंदर में आपको चला रहा हूँ। मेरे आप है जिला रमन सर, उन्होंने बिजनेस समझा था, एक वैसे महीने में मैं ज्वाइन हुआ। वेरी गुड। तो स्टार्टिंग में थोड़ा तकलीफ होता है, जैसे कोई भी बिजनेस में तकलीफ होता है, मेरे को भी हुआ। अभी फिलहाल 8% पे हैं, अभी अगले महीने में 11% पे आ जाऊंगा। वेरी गुड। मेरे डाउनलाइन है ये सर। राइट सर, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। मेरा नाम उदयराज है, मैं भी वेस्टिस से बिजनेस सीखने के लिए इसमें ज्वाइनिंग हुआ हूँ और आगे चल के मैं और अच्छा डेवलपमेंट होगा और खुद में भी डेवलपमेंट करूंगा और बिजनेस को भी डेवलप करूंगा। वेरी गुड। నా పేరు మల్లిక, మా హస్బెండ్ పేరు మల్లేష్ కుమార్ అండి. ఇద్దరం కలిసి బిజినెస్ చేస్తున్నాము, గత 4 మంత్స్గా డీల్ చేస్తున్నాము. సో ఈ బిజినెస్లో నేను స్పాన్సరింగ్ వచ్చేసి నరేష్ క్యామ్, ఇద్దరు గైడెన్స్ వల్ల. అంటే నేను మార్నింగ్ ఫస్ట్ ఈ బిజినెస్ స్టార్ట్ చేసినప్పుడు ప్రొడక్ట్స్ ఫస్ట్ యూజ్ చేశాను. ఆఫ్టర్ దట్ ఏంటంటే తెలిసిందా, నేను డైలీ మార్నింగ్ నుంచి నైట్ వరకు డైలీ 4 to 5 times నేను అప్లైన్స్ మాట్లాడతాను, ప్రొడక్ట్స్ యూజ్ చేస్తాను, ప్లస్ డెవలప్మెంట్స్ మాట్లాడుకుంటాను, ప్లస్ అప్లైన్స్ తోటి డైలీ 4 to 5 times నేను డైలీ కాల్ చేస్తాను. అది ఎప్పుడు అనేది కాదు, దేనికైనా బిజినెస్ విషయం, ఎప్పుడు మాకు బిజినెస్ విషయం చేయాలి అంటే అప్లైన్ నాకు సజెషన్ ఇస్తుంటాడు, ఈ విధంగా మాట్లాడండి, ఈ విధంగా చేయండి అని అంటే నేను ఆ విధంగా మాట్లాడుతూ పోతాను, ఆ విధంగా నాకు రిజల్ట్ అనేది వచ్చేసింది 38%. వెరీ గుడ్. అది మంత్ వచ్చేదని అసలు ఎక్స్పెక్ట్ చేయలేదు, బట్ వచ్చేసింది. ఇంకోటి వచ్చేసి బిజినెస్ లో మనకి అప్లైన్స్ సపోర్ట్ ఎప్పటికీ ఉంటుంది, బట్ ఇంకోటి అప్లైన్స్ సపోర్ట్ కాకుండా మనకి ఇంకా మోటివేషన్ చేయడానికి మనకి బిజినెస్ లో బుక్స్ ఉన్నాయండి, అండ్ సిడీస్ మనకి ఎప్పుడు వాట్సాప్ లో వస్తుంటాయి. మనం ఎప్పుడు మనం ఇంట్లో కూర్చున్నా కూడా సెమినార్ లో కూర్చున్నట్టు మనం యూజ్ చేసుకున్నాం అనుకోండి, రేపటి డేట్ లో మనం స్టేజ్ మీద నిలబడి మాట్లాడము అనే థాట్ మనకు వచ్చేస్తుంది. ఎప్పుడైనా అప్లైన్స్ పంపించినా మీకు మెసేజెస్ ఉంటాయి కదా సిడీస్ లో, మనం ఎస్పీ బరిల్ సార్ అలాంటి సిడీస్ ఉంటాయి కదా, ఏంటి మనకి ఇన్ఫర్మేషన్ అనేది మనకి ఎప్పుడు తెలుస్తుంటుంది, మనం నెక్స్ట్ ఏ విధంగా ప్రాసెస్ చేయాలనేది కూడా మనకు అర్థమైపోతుంది. ప్లస్ మనకు మోటివేషన్, ఈ బిజినెస్ లో మనం ఏ విధంగా సక్సెస్ కావాలి అనడానికి మనకు మెయిన్ బుక్స్ ఉంటాయండి, ఆ బుక్స్ చదివారనుకోండి మోటివేషన్ వస్తుంది, ఏ విధంగా మాట్లాడాలి. నెక్స్ట్ అప్లైన్ బై మిస్టేక్ మనకు సపోర్ట్ లో లేదనుకో, ఏ విధంగా మాట్లాడితే మనకు బిజినెస్ వచ్చేస్తుంది అనేది మనకు బుక్స్ సిడీస్ ద్వారా మనకు ఈజీగా తెలిసిపోతుందండి.
నెక్స్ట్ లెవెల్ వచ్చేసి 11%. సో వీళ్ళ టీమ్ లో ఆల్రెడీ ఒకరిద్దరు 8% కూడా ఉంటారు అన్నమాట. మంచి టీమ్ ఉంటది, మంచి స్ట్రక్చర్ ఉంటది. సో నెక్స్ట్ ఇమీడియట్ వీళ్ళ గోల్ వచ్చేసి డైరెక్టర్ అనే దానికి కూడా గోల్ ఉంటది అన్నమాట. సో అలాంటి వాళ్ళు కూడా మరి మధ్యలో ఉన్నారు. సో హెల్పి వెల్కమ్ 11%. क्योंकि मेरे को फाइनेंशियली सिक्योरिटी चाहिए. अगर मैं ना भी रहूं तो भी मेरी फैमिली को पैसा मिले और किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत ना पड़े, वैसे पैसिव इनकम के लिए काम कर रहा हूँ. దీని తర్వాత 11 తర్వాత 14%. సో ఈ లెవెల్లో ఆల్రెడీ మంచి టీమ్ ఉంటది, 4-5 ఉంటారు. సో ఎవరైనా 14% ఉంటే ప్లీజ్ వెల్కమ్. సో నా పేరు నరేష్, నేను అగ్రికల్చర్ లో జాబ్ చేసుకుంటాను, బిజినెస్ డెవలప్ చేస్తున్నాను పార్ట్ టైం లో. ఎందుకు చేస్తున్నాను అంటే రీసెంట్ గా ఇల్లు సో మేరా నామ నరేష్ హే, జాబ్ కర్తే హే పార్ట్ టైం బిజినెస్ కర్ రహా హూ. క్యూ కర్ రహా బోలా తో మే రీసెంట్లీ 1.5 సాల హో రహా ఘర్ బనా హే. సో ఉస్కే లియే 12 లాఖ్ కా ఖర్చా హువా, రైట్. సో వో ఖర్చే కో ఏ బిజినెస్ సే హాసిల్ కర్నే కే లియే బిజినెస్ కర్ రహా. नेक्स्ट लेवल है 17%. ये किसी को भी पसंद नहीं रहता, इसमें ये इनमें कोई भी ज्यादा लोग नहीं रहते, राइट. नेक्स्ट पसंद करे तो 20% डायरेक्टर बोलते हैं, राइट. सो अपने बीच में डायरेक्टर पिन भी है. सो हेल्पी वेलकम डायरेक्टर. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. गुड मॉर्निंग सर, मेरा नाम फरद सुल्ताना है और पेशे से जो है मैं एक पॉलिटिशियन भी हूँ. टीआरएस पार्टी में महिला प्रेसिडेंट हूँ, फलकिंग पार्टी में और कॉन्टेस्टेड कोऑपरेटर भी हूँ. वही नवाब साहब कुटे में एक बस्ती है, वहां से कॉर्पोरेटर भी कॉन्टेस्ट करना मुझे ये अच्छा लगा, इसलिए कि पहले तो मुझे एम्बे बिजनेस भी करी थी, मुझे जो है वहां से कुछ नहीं मिला. उसके बाद हमारी अपलाइन वहां पर महेश सिंह थे और अभी भी मेरी अपलाइन महेश सिंह है. और काफी बोलने के बाद फिर भी मैं बोली मैं मुझसे नहीं होगा, ये पहले कर चुके खत्म क्लोज. तो नहीं नहीं एक बार प्लान देखिए, आप समझ में आए तो कीजिए, नहीं तो कोई बात नहीं. ठीक है बोल के प्लान देखी. उसके बाद में अरे मैं तो बोली ये तो एम्बे बोले तो बहुत बड़ा बिजनेस था, बहुत पैसा लगता था. अब यहाँ पर जीरो इन्वेस्टमेंट है बताए सर. अरे मैं बोली ऐसा कैसे हो सकता, चलो देखेंगे. तो इसमें और क्या है सर बोले तो सर बोले कि 7 टाइप ऑफ बोनसेस है, फाइनेंशियल फ्रीडम है, यहाँ पर सिक्योरिटी है. तो मैं सोची थोड़ी देर के लिए, रियली मैं पार्टी में काम कर रही हूँ, नहीं बोल के मैं सोशल वर्क करती हूँ, लेकिन मुझे पार्टी से क्या मिला थोड़ी देर के लिए मैं विजुलाइज करी तो मेरे बच्चों के ड्रीम्स वैसे ही रह गए. मेरे जो ड्रीम्स है कि अच्छा घर हो, गाड़ी हो, बच्चों को सारी फैसिलिटीज हो, पार्टी से मेरे को कुछ भी नहीं, स्टेबल थी लाइफ. बट फिर माइंड चेंज किया सर की बताई हुई बात पे और जो जो सर बताए जैसे जैसे बताए सुनते गई और मेरे साथ वालों को बताए, मेरे डॉमलिक्स को बताए. आज वो लोग मेरा ग्रुप माशाल्लाह से 100-150 तक खाली हो गया है और ये लोग सब डायरेक्टर लेवल पे जाने की कोशिश में है. उनको पूरी सपोर्ट में है, हमारी पूरी टीम सर के पूरे मिलके हम उनको डेवलप कर रहे हैं. इंशाल्लाह आगे का गोल है मेरा गोल डायरेक्टर जाने का. इसके बाद में आता है लेवल, एक को तो लीडर बनाना है, राइट. एक तो लीडर बनना है, उसके बाद में लीडर को बनाना, यही काम होता है लीडर का काम, राइट. सो ऑलरेडी ये लीडर को बनाए सो और एक उसके बाद में होता है लेवल सिल्वर डायरेक्टर. सो हेल्पी वेलकम सिल्वर डायरेक्टर.
मेरा नाम महेश सिंह है, बिजनेसमैन हूँ और पार्ट टाइम पे ये बिजनेस बिल्ड करते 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 यहाँ तक पहुँच गया हूँ और सब कुछ थैंक्स करता हूँ मेरी अपलाइंस को जिन्होंने मुझे बिजनेस का अवसर का लाभ उठाने के लिए भरपूर मौका दिया था और मेरी डॉन ने राइट। ये बिजनेस की सबसे बड़ी ब्यूटी क्या है, बाहर की दुनिया में जितने भी देखेंगे अगर कामयाब होना है सफल होना है तो जब तक किसी के टांग नहीं खींचेंगे राइट, जब तक किसी के टांग नहीं खींचेंगे तब तक हम ऊपर रहेंगे। ये बिजनेस की ब्यूटी क्या है, हम ना चाहते हुए भी हमको हमारी डाउनलाइन का हाथ पकड़ना पड़ेगा तभी हम सफल हो गए, चाहे वो डाउनलाइन कैसी भी हो राइट, डाउनलाइन कैसी भी हो उसका एटीट्यूड कैसा भी हो उसका हाथ पकड़ना ही पकड़ना है। क्यों, क्योंकि उनकी सोच जहां तक है वो लिमिटेड है, उनकी सोच को ऊंचा कराने के लिए हमको उनका सहयोग करना है क्योंकि उनको जो लेवल है जो रेंज है वो रेंज के अंदर फाइनेंशियली एक लेवल होता है तो वो चीज की बड़ी मात्रा समझ में नहीं आती। अगर आज के डेट में जैसा छोटे बच्चों को चॉकलेट लाने के लिए 100 की नोट दो तो बराबर पैसा वापस चॉकलेट ले लेगा अपना पैसा वापस लाता राइट। अगर उसको एकदम क्या किया, अगर उसका मांग रखे उसके पास छोटे बच्चे के पास एक चॉकलेट रखेंगे और यहाँ पर एक 2000 का नोट रखेंगे तो छोटा बच्चा की क्या लेगा, पहले चॉकलेट 2000 की नोट नहीं लेगा मानते क्योंकि उसके सामने उसका मोल नहीं है बट उसको पता है कि कहीं चॉकलेट इससे आ सकता है लेकिन उसके लिए एक चॉकलेट ही बहुत बढ़िया है तो वो सोच वैसी होती है बढ़िया। तो ये सोच को बदलने के लिए यहाँ पर टीम वर्क है इसलिए मैं थैंक्स करता हूँ और जहां पर भी जब भी हम लोग है पूरी टीम आपके साथ है राइट सर। मेरा नाम रमन गंगाधर बिराजा, महाराष्ट्र से बिलोंग करता हूँ। वेस्टेज किस लिए कर रहा हूँ क्योंकि मैंने भी जॉब किया है, प्रोफेशनल इंजीनियर हूँ, जॉब किया है कंपनी में तो सैलरी कितना होता है इंजीनियर को 10,000 से 25,000 इससे ज्यादा नहीं होता है। अगर मैं ईयर तक 60 ईयर भी काम किया कंपनी में तो भी कितना सैलरी होगा 35,000-40,000 इसके अलावा नहीं रहेगा, उसमें कुछ भी नहीं मिलेगा मेरे को। यहाँ से 2017 भी खत्म हो गया, 2018 से 3 साल के बाद मेरा प्लान है टोटल आजाद बोले तो जिधर भी जाए जिधर भी वोट किया तो मेरे को मानते इतने आजादी मेरे को चाहिए इसलिए मैं वेस्टेज कर रहा हूँ। वेस्टेज में आ रहे सब जन तो वेस्टेज में 10,000, 20,000, 50,000, 1,00,000 इसके लिए मत आओ, बड़ा सपना दे कुछ तो बड़ा कि मेरा बड़ा 10 कोटी का बंगला होना चाहिए, 5 कोटि का होना चाहिए, बड़ी लग्जरी कार होनी चाहिए मेरे को, छोटी कार गाड़ी वगैरह सब सपना मत ले जाओ। ये नहीं होता है क्योंकि छोटा अपने दिमाग में छोटा बैठा रहते हैं 10,000, 5,000, 20,000 दिमाग बड़ा करो, सोचो बड़ा तब सब बड़ा मिल जाएगा। और इस बिजनेस में आ रहे हो तो कम से कम लगातार 3 साल काम करो, लगातार 3 साल काम करो, 3 साल के बाद कौन सा भी इंसान रहने दो कौन सा भी 3 साल के बाद 1,00,000+ इनकम होगा। मेहनत से काम करो, 3 साल के बाद काम मत करो, आपका चेक 1,00,000 रुपए है तो नीचे वाला आपका जो डाउनलाइन है उसका 1,00,000 बनाना है, खाली मीटिंग अरेंज करते रहो, एक एक का दो, दो का चार, चार का पांच, ऑटोमेटिकली बढ़ते जाएंगे। थैंक यू सर। ओके धन्यवाद।